Hello everybody. So today I have prepared a new video. This is in continuation to the earlier medical and disease vocabulary that I had uploaded. So this is the second part of that. So there were a few words that I couldn't include in that video. So I'm including them here. As usual, I would want you to go through this video, and if you like the video, then please do subscribe to my channel. And thank you to all the subscribers who are already part of this channel. I hope this channel helps you in preparing for your NAATCCL exam. Without further ado, let's begin. So guys, so the first word in this video is shakahari, which means vegetarian. So kai bar dialogues mein dekha jata hai ki jab patient doctor ke paas jata hai to doctor usse kehta hai ki acha aapko shakahari bhojan khana chahiye aur aapko maashahari zyada nahi khana chahiye. Okay, so in that case shakahari means vegetarian and maashahari means non vegetarian. Okay, the next word is upyukt, suitable. So it is also in the same context, like they will say that okay, I hope this tablet will be suitable for you, and if not, then come back to me, something like that. Okay, so suitable means upyukt. You can also say uchit, but upyukt is a better word in this context. Okay, nidan means diagnosis. So you should make sure that you remember what is the Hindi word for diagnosis, because most of the times this is said by the doctor in the translations. So in the dialogues, so basically the doctor will say that okay, as per my diagnosis. Okay, so you will have to convert it into Hindi. So make sure that you know what is the Hindi equivalent of the word diagnosis. Okay, aisa pratit hota hai, it looks like or it seems. Okay, aisa pratit hota hai. So usually the doctor will say ki aisa pratit hota hai ki aapke paas is cheez ka pehle se hi aapke paas nidan hai. Okay, something like that. Okay, saghanta, density. Aapko bola jata hai ki aapke haddiyon ki saghanta bahut kamzor hai. Okay, it's very low or it's very weak. Jee machalna, nauseous. बालों का झड़ना, दैट इज हेयर लॉस. सो ये सब ना आपको सिम्टम्स में आएंगी जब पेशेंट बोलता है कि मेरे बाल बहुत झड़ने लगे हैं और मेरे को मेरा जी मचलता रहता है, तो वैसे. ठीक है, तो बालों का झड़ना हेयर लॉस. सो यू शुड नो व्हाट इज द इंग्लिश इक्विवेलेंट, बिकॉज दीज आर यूजुअली द सिम्टम्स विच आर सेट बाय द पेशेंट. दैट मीन्स यू विल हैव टू कन्वर्ट द हिंदी इन टू इंग्लिश. ओके, मधुमेह समग्र, दैट इज डायबिटीज ग्रुप. मधुमेह इज डायबिटीज. सो यू विल हैव टू रिमेंबर दिस डिजीज, बिकॉज इट्स वेरी वेरी कॉमन इन द डायलॉग. सो इट विल पे ऑफ इफ यू कैन रिमेंबर. इफ नॉट, यू कैन ऑब्वियसली कन्वर्ट इट एज डायबिटीज ओनली, बट इट विल गिव अ गुड इम्प्रेशन. ओके, सो योर होल एम शुड बी टू इम्प्रूव योर यू नो कन्वर्जन पावर इन द ट्रांसलेशन. ओके, दृष्टि की कमजोरी, दैट इज विजन इम्पेयरमेंट. ओके, नाजुक, फ्रजाइल या डेलिकेट. ठीक है, आसानी से, इजिली. पूरक आहार, ओके, डाइट सप्लीमेंट्स. ओके, सो पूरक इज सप्लीमेंट्स, विच इज लाइक समथिंग विच विल एड ऑन टू वॉट एवर यू आर ईटिंग. सो पूरक आहार इज डाइट सप्लीमेंट्स. खुराक इज द डोसेज. ओके, दिस इज द डोसेज दैट हैज बीन प्रिस्क्राइब्ड बाय द डॉक्टर. ओके, डॉक्टर द्वारा यह दवाई, क्या खुराक दिया गया है. ठीक है, सिफारिश की खुराक, दैट इज रिकमेंडेड डोसेज. ओके, सिफारिश की गई खुराक. जब आना होता है तब आता है. ओके, समटाइम्स द पेशेंट सेज व्हाई हैज दिस हैपेंड टू मी, सो द डॉक्टर विल से इट कम्स व्हेन इट हैज टू कम. ओके, जब आना होता है तब आता है, तो दिस इज लाइक अ मुहावरा टाइप. ओके, सब्जियां और फल, वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स. ओके, सो कई बार डॉक्टर बोलते हैं कि आपको सब्जियों और फलों को खाना चाहिए ज्यादा, तो अपने आहार में इनको शामिल कीजिए. क्या, ओके, मेवे, ड्राई फ्रूट्स. कम सोडियम वाला खाना, सो हियर इट मीन्स लो सोडियम फूड्स. ओके, सो आई हैव नॉट ट्रांसलेटेड द वर्ड सोडियम, बिकॉज दिस इज अ मेडिकल और अ साइंटिफिक और अ टेक्निकल वर्ड विच इज ऑल राइट टू बी यूज्ड एज इज. ओके, सो डोंट ट्राई टू ट्रांसलेट सच थिंग्स, इट विल जस्ट एंड अप गिविंग यू अ हार्ड टाइम एंड यू विल लूज मार्क्स इफ यू डू अ रॉन्ग ट्रांसलेशन. ओके, कम सोडियम वाला खाना, लो सोडियम फूड्स.
निजात पाना, गेट रिड ऑफ, समुद्री खाना, सी फूड। तो कई बार ऐसे होता है पेशेंट बोलता है कि मैंने समुद्री खाना खाया और मुझे एलर्जी हो गई, ठीक है। पश्चिमी देशों का व्यंजन, ओके, पश्चिमी देशों के व्यंजन, दैट इज वेस्टर्न क्यूजीन, ओके। खान पान, फूड एंड ड्रिंक, ओके। द नेक्स्ट वर्ड इज नरम और मुलायम, तो उसको बोलेंगे सॉफ्ट। सर्वाधिक, मोस्ट, इट कैन ऑल्सो बी ट्रांसलेटेड एज हाइएस्ट, सर्वाधिक, या सर्वाधिक को आप बोल सकते हैं हाइएस्ट या मोस्ट, ठीक है। नस्ल मतलब स्पीशीज, पशु उत्पाद, एनिमल प्रोडक्ट्स, ओके, पशु माने एनिमल, उत्पाद यानी प्रोडक्ट्स, ठीक है। जैविक खाद्य पदार्थ, दैट इज ऑर्गेनिक फूड्स, ओके। मेक श्योर दैट यू अंडरस्टैंड वेरी क्लियरली एंड कीप इट इन माइंड दैट ऑर्गेनिक इज ऑलवेज जैविक, ओके। लंबी प्रक्रिया, लेंथी प्रोसीजर। कार्य प्रणाली या विधि, इसको हम बोलेंगे मेथडोलॉजी और मेथड। सो विधि मतलब मेथड, कार्य प्रणाली मतलब मेथडोलॉजी। साप्ताहिक आधार पर, वीकली बेसिस, ठीक है, बेसिस माने आधार। दो हफ्तों में एक बार, वंस इन टू वीक्स, ओके। महंगी चिकित्सा, एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट, ठीक है। महंगाई, एक्सपेंसिव, महंगाई इज इन्फ्लेशन ऑल्सो। विश्लेषण पे आधारित, बेस्ड ऑन एनालिसिस, जैसे कि आपको पता होगा कि एनालिसिस को हम विश्लेषण बोलते हैं। कल्याण केंद्र, वेलनेस सेंटर। कल्याण अधिकारी, वेलफेयर ऑफिसर, ओके। शुरुआती लक्षण, अर्ली सिम्टम्स। शिशु अवस्था, इन्फेंसी, शिशु माने टॉडलर और समथिंग, ओके। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलियन हेल्थ प्रोटेक्शन प्रिंसिपल कमिटी, इसको आप बोलोगे ऑस्ट्रेलियाई स्वास्थ्य संरक्षण मुख्य समिति। हेल्थ व स्वास्थ्य, प्रोटेक्शन संरक्षण कमिटी, प्रिंसिपल इज मुख्य एंड कमिटी समिति। तो आप जब भी आपको ये बड़े वर्ड्स दिखते हैं, आपको आपको घबराना नहीं है, आपको सिर्फ ये सोचना है कि इसमें जो वर्ड्स हैं इनको मैं कैसे ट्रांसलेट कर लूँ, तो आपको वो पूरा नाम आ जाएगा। एंड सिंस इज द नेम ऑफ अ कमिटी, यू कैन ऑल्सो यूज इट एज इज, बट इफ यू कैन ट्रांसलेट दैट विल बी ग्रेट, ओके। शुरुआत में, एट द ऑनसेट, एट द बिगनिंग और एट द स्टार्टिंग। तो कई बार आपको डायलॉग्स में डॉक्टर बोलते हैं कि शुरुआत में आपके बहुत हल्के लक्षण होते हैं इस बीमारी के, ओके। सो एट द ऑनसेट देर आर वेरी माइल्ड सिम्टम्स ऑफ दिस डिजीज, ठीक है। एंड ऑफकोर्स द लास्ट वर्ड इज हल्के लक्षण, दैट इज माइल्ड सिम्टम्स, ओके। So guys, these are the remaining set of words that I had for medical and disease vocabulary. I hope you are able to, you know, learn all of them and able to recall them when you are doing your NATI CCL exam. And I wish you all the very best. Do like, share, subscribe and comment on this video. Leave your feedback so that I can improve the content. Thank you guys, and I hope you subscribe to my channel. Thank you.